आपका एक धावा का DVR है जो कि बीप साउंड दे रहा है, कंटिन्यूसली उसके अंदर बीप आ रही है। जो बीप साउंड आती है फिर उसके बाद में आपका जो भी अब नॉर्मलिटी DVR के अंदर होता है तो उसके लिए वो उन्होंने एक बीप साउंड दिया होता है। जैसे ही बीप अलर्ट होता है तो आपको अलर्ट होना चाहिए। इसका जो बीप का साउंड है वो ऑफ किस तरह से किया जाता है एक धावा DVR के अंदर। चलिए चलते हैं मॉनिटर के स्क्रीन पे। तो यहाँ पे हम लोग आ गए हैं अपनी मॉनिटरिंग की स्क्रीन पे। जो आप बीप साउंड सुन रहे हैं तो उसको चलिए डिसेबल कर देते हैं। यहाँ से राइट क्लिक करते हैं, मेन मेन्यू में चले जाते हैं। यहाँ पे आपको वीडियो दिख रहा रहेगा, यहाँ पे सिंपली अलार्म में आपको चले जाना है। अलार्म में चले जाते हैं, यहाँ पे आपको अलार्म इंफॉर्मेशन, अलार्म इनपुट, अलार्म आउटपुट, वीडियो डिटेक्शन को यहाँ पे अब नॉर्मलिटी मिल रहा है। तो यहाँ पे हमें सिंपली यहाँ पे चले जाना है लास्ट के ऑप्शन में। तो यहाँ से आपको जो है हार्ड डिस्क दिख रहा रहेगा। तो यहाँ पे हार्ड डिस्क जो है पहले ऑप्शन में आपको मिल जाएगा नो हार्ड डिस्क, ये जो अनेबल है। तो इसके लिए यहाँ पे मेरा जो बीप साउंड है यहाँ पे बजर ऑन है, इसके लिए बीप का साउंड आ रहा है। तो यहाँ पे सिंपली हम इसको ऑफ कर देते हैं और यहाँ से अप्लाई कर देते हैं। तो अप्लाई करते ही यहाँ पे जो बजर है वो बंद हो जाएगा। या आप इसको अलार्म अपलोड पर भी रख सकते हैं, यानी कि ये जो अलार्म है ये मोबाइल में आपके जो है दिखा देगा नोटिफिकेशन।